परी, देख मैं तेरे लिए क्या लाई हूँ। परी, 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 परी। हेलो बहन, क्या हुआ? परी किडनैप हो गई है। तुम फिक्र मत करो, मैंने सबको ठिकाने लगा दिया है। बेटा मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार जो भी एग्जाम में पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, मगर मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा। और मेरे बेटे जाते जाते कमेंट में सरस्वती मान लिख। प्लीज़ भाई लोग, आप लोग इस वीडियो को पूरा देखना। मैं इसलिए ये वीडियो जोड़ रहा हूँ क्योंकि विशाल भैया या कोई भी क्रिएटर अपना मतलब वीडियो उठाएंगे तो आपको कॉपीराइट स्ट्राइक या कॉपीराइट क्लेम दे सकता है। इसलिए मेरे वीडियो को लाइक करना एंड चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़ भाई लोग। इसलिए मैं ये वीडियो जोड़ना पड़ रहा है। बाय बाय।